तो गाइस आज हमारे पास है स्प्लेंडर। तो इसका जो शॉकर है वो आवाज़ कर रहा था जब भी खड्डे में पड़ती थी, तो ये आवाज़ कर रहा था। जब खोला गया तो इसमें बिल्कुल ही ऑयल नहीं था और इसकी रोड भी डैमेज हो चुकी है। आप देख सकते हो यहाँ पर कट चुकी है रोड, और जो इसकी ऑयल सील है बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। ऑयल सारा निकल कर ड्राई हो चुका था। और इसका ये पंप देख सकते हो, इसमें जो प्लास्टिक के बुश आते हैं वो भी टूट चुके हैं प्रेशर के लिए। तो इतना ज़्यादा ये ड्राई चला हुआ था, आप देख सकते हो बिल्कुल ही ऑयल सूख गया। और इसकी स्प्रिंग होती है ये साउंड कर रही थी, ये टूट गई। जब भी ये खड्डे में पड़ती थी तो इसमें खटक आवाज़ आती थी, इसीलिए इसको ओपन किया गया। तो ये बिल्कुल ही डैमेज हो चुका है पूरा शॉकर। तो ये रिपेयर की हालत में नहीं है, तो हम इसको रिप्लेस करेंगे न्यू। तो गाइस आपकी बाइक का भी शॉकर अगर आवाज़ करता है या उसमें ऑयल लीकेज हो रहा है तो ज़रूर चेक करवाएं मिस्त्री से, वरना ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें।